तो आइए आज पंचम दिवस की कथा में प्रवेश करते हैं। और बड़ी ही सुंदर कथा है कंस वध की कथा। आज की कथा के प्रारंभ में होगी। तो बोले भागवत महाप्राण की जय। और सभी आरती का दर्शन करेंगे। बोले गुरुदेव भगवान की जय। गुरुपद पंकज शीश धर करहू विनय कर जोर वरणौ गुरुवर श्वयस मुद पूर्णयास हो। जय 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 गुरुदेव जी पूजन ते गोपाल भक्ति शक्ति मम हिये भरहु सब विधि करहु निहार। जय गुरु वर जय ज्ञान प्रदाता प्रभु स्वरूप तुम शिष्य सुत्राता तुम शिष्यों के हो हितकारी करते हम सब विनय तुम्हारी तुम पितु मात बंधु सुर स्वामी अति अधम सदा हट गामी सद शिक्षा तुम हो सबको देते ये की कुमत शीघ्र हर लेते। ओ भव बाधा गलती कभी ना मन में करते आप परम ज्ञानी विज्ञानी महिमा अमित ना चाहे बखानी हो तुम सच्चित आनंद स्वरूपा माथे फारस सोहे अनूपा बदपुरी में पास तुम्हारा जीवन अर्पित प्रभु हित सारा आप बने जब से सन्यासी क्या का अन्न बने उपवासी साक फूल फल की तुम खाते साग फूल फल की तुम खाते वह भी एक बार ही पाते आप छाबुने पीठाधीश्वर शिष्यों के तुम जगदीश्वर स्वरूप सुनयन विशाला गले सुसो है कंठी माला तन पर धवल वस्त्र अति सोहे ये मृदु मुस्कान शिष्य मन मोहे सर में रहती सदा सुमरनी प्रेम राम से जाए न बरनी वेद पुराण के तुम हो ज्ञाता न
जिस शौके तुम सुखदाता, ओ विद्ञानी तुमको प्यारे मिलते बहस आए जो द्वारे। बाल्मीक आश्रम बनवाया यज ओ मान जगत से पाया, चार राम मंदिर अति सुंदर करही अनेक पास तह मुनिवर, भव्य चिकित्सालय बनवाया स्वयं आपका अति है चाया, सदा सत्य के पथ पर चलते जो कहते उससे नहीं टलते। तुमको सब जग एक समाना, प्रभु का अंश सभी में माना, निज संस्कृति तुमको अति प्यारी, ये सबके प्रति तुम हो उपकारी, हर मानव को अपना जाने नहीं किसी को छोटा जाने, नर सेवा प्रभु की माने कष्ट पराया अपना जाने। रहे निर्लिप्त सदा जग माही जिस शोको यही शिकाही, क्षमा भाव तुम सब पर रखते सत चिच्छा दे कभी ना थकते, प्रभु का नाम जप ही दिन राता मान है प्रभु को ही पितु माता, जिस पर रहती कृपा तुम्हारी बाधाएं हटती हैं सारी। सब पर रहता नेह तुम्हारा पिता जीवन सुखमय सारा, शिष्यता पुत्र तुम हरते हो अभय सभी को तुम नित करते हो, हनुमत के तुम दर्शन पाए निकट बैठ उनसे मत आए, तुम पर पवन पुत्र की छाया माया मोह निकट नहीं आया। गुरु पर काज शिष्य का कीजे, मन की दुर्मति सब हर लीजे, हो जप तप पूजा नियम अचारा, मैं जानू नहीं सद व्यवहारा, रहता चरण सदा तुम्हारी गुरुवर रक्षा करो हमारी, अब विलंब नहीं कीजे स्वामी मैं केवल आप ही अनुगामी। जग में स्वयं आपका छाया अभय हुआ जो भी ढिंग आया, हरि किंकर पर स्नेह विशेषा
अनुकंपा गुरु करही हमेशा। जो पढ़वे गुरु पर चालीसा रही मुदत धित पर जगदीसा। करही पाठ जो नित हीसका होय मनोरथ पूरण उसका। दीप गुरु बुझत न जो तूफान, ज्ञान प्रकाश प्रसार कर हरत शिष्य ज्ञान। हरत शिष्य ज्ञान। बोले गुरुदेव भगवान की जय। आइए पावन आरती और तत्पश्चात कथा प्रारंभ। आरती करहु भागवत जी की, हरि लीला पावन जगती की। आरती करहु भागवत जी की, हरि लीला जानो। प्रभु स्वरूप ही इसको मानो। माया मोहे नशा बनहारी, मानव जीवन की फूलबारी। जग का सार से तुम मानो, प्रदायनीश को जानो। ज्ञान भक्ति की यही सुर सरता, कर सुई स्नान मनुज भव तरता। ओ भागवत कलश भाव नाही की आशा पूरण कर है सभी की। भारत भाव हरती है। जीने की यह कला सिखाती, सतपथ पर यह हमें चलाती। हो जो श्रद्धा रती आरती गावे जन्म करो।
हरि लीला पा बन जगति की आरती करहु भागवत जी की हरि लीला पा बन जगति की ओ आरती करहु गुरु बल की हे ज्ञान प्रदाता करुणा कर की आरती करहु गुरु बल की ज्ञान प्रदाता करुणा कर की ओ गुरु पर जिस पर कृपा कर दे अपना कर उस के सर धर दे उस पर प्रभु अनुकंपा कर दे कष्ट सभी के क्षण में हर दे ये बिन गुरु
और आइए आज आनंदित हो श्याम तब बिच रही निर्भय द्वार पुरवासी निश्चय कियो लहई प्रभु अवतार सूर्य अस्त लख दोनों भाई पुर बाहर निज डेरे आई मज्जन कर शुभ भोजन कीन्हा जाय सयन दुभायन कीन्हा धनुष भंग अनुचर संहारा सुनत कंस मम कीन्ह बिचारा तर्क बितर्क करण सब लागा निद्रा गए ना मन कछु लागा देखहि दिवा स्वप्न बहु भांति चढ़ गर्दब दक्षिण दिस जाती लख अपसगुन भयो भय भीता मृत्यु समीप भई प्रतीता ओ मन अति खिन्न ना निद्रा आई ए निस्बीती दुख कहे नहीं जाई करत विचार भयउ भुलसारा जय जय पढ़ाई बाट बिरु दाबल द्वारा मल्ल युद्ध हित कंस तब दीन सबहिया दे भजन लगी भेरी मृदल फैला पुरो संदेशो हो सजे मंचे अति विशद विशाला यथा योग बैठे महिपाला निज आसन कंस विराजिए श्रेष्ठ सिंहासन निज अपसगुन भूल नहीं पावा पुन पुन अति ही चित्त करावा आए मल्ल ईग निज जंघा बाजई बहु मृद मृदुल मृदंगा हो सो ये तो सल सच मुष्टा दक मल्ला प्रभ सत भयो पूरे अति हल्ला नंदा दिक्रु तब कंस बुलावा जान सने ही नाद भयोवती जहुदिस भारी उक सही मल्ला जाय सभारी ओ सुनत दुदुम भी श्याम अरुचामा ए बलदाऊ दो भाई घनश्यामा रंग बहु फिर श्यामा कंस मनई अकुलाए घनश्याम
बजे जो अनुरागी सोई का बज सोई बड़भागी प्रभु पद पंकज जो अनुरागी एकज कुलया एकज कुबल्या पीठ प्रभु देखा किए द्वार अब रुद्ध विशेषा ललकारे ओ सुन अम्बष्ट तज राहे हमारी नहीं गज सहत करहु संहारी कुपित भयो तब सुन प्रभु बाणी प्रेरित कर गई दुंदहे कुठारी मुक्ति होई प्रभु मुष्टक दीना सायत पे प्रभु कज पद पीजा दुख कटो रही श्याम नीजा कह कज तुम घसीट प्रभु लीना जुम है करुण इस बबस झटकीना कही गज तुम घसी सोई को बेद सोई बड़ भागी प्रभु पद पंकज जो अनुरागी सोई को बेद सोई बड़ भागी प्रभु पद पंकज जो अनुरागी दंत दूले दंदगात प्रभु की ना जबाई अम्बस्त सही करो भरियो तबाई कर बिंदु ललाटे सोहा रक्त बिंदु रंजित तन मोहा आयुध सम कर दंत विशाला प्रभु पगधारे कर दर्शन सब भये सुखारे जय मन भावो रहे जिन जैसा प्रभु दर्शन पाया फिर तैसा कठोर नरेसा को पहिरत पति सुंदर बेसा कुरेसी सुसम कल सही काला दर्शन करही स्वजन सम ग्वाला लखन जनयन हो गज मरण कंस हुआ भय भी सोई बड़ भागी सोई कोमित सोई बड़ भागी प्रभु पद पंकज जो अनुरागी सोई कोमित सोई बड़ भागी प्रभु पद पंकज जो अनुरागी मुख मकरंद पान कर
नैना तृप्त न हो ये न कह सकन बैना। करही परस पर प्रभु गुण सीला आए करन प्रभु नर लीला। ए वसुदेवन ग्रह ये अब तरऊ नंद ग्रह पालन भयऊ असुर संहारे यमुना अर्जुन तजुई नहीं उधारे। सोई कोविद सोई बड़भागी प्रभु पद पंकज जो अनुरागी। हो अका बका बत्ता सुरना संघारे बहु वीर यदुवंशन कियान ये राम श्याम बलबीर। भजन लगी तोर ही तबही कहि मल्ल चाड़ू सुनहु श्याम बल राम तू तुम सम्मानिये सूर। ये कह चाडूर सुनहु घन श्यामा कह चारूर सुनहु घन श्यामा युद्ध निपुण आय तब नामा। तब कोमल देखते राजा तुम ही बुलायो सहित समान। हित हम तुम अब दो